अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल जी। तो यस्टरडे जो सा था स्नो स्टॉर्म वार्निंग थी, जिसकी वजह से स्कूल बसेस कैंसिल हो गई थी। तो आज जो सा है, अब मैं उठी हूँ, बच्चों ने आज स्कूल जाना है, तो मैं देख रही थी बाहर के क्या सिचुएशन है। तो रात सारी बारिश भी होती रही, स्नो भी, जिसकी वजह से स्नो जोन सी है वो साथ थोड़ी थोड़ी मेल्ट भी होती रही है। सोने से पहले भी हम लोगों ने स्नो क्लियर की थी, जिसकी वजह से अब थोड़ी स्नो है, लेकिन उसको भी क्लियर करना है। तो आज हम देखेंगे कि अभी स्कूल छोड़ने जाना है मैंने। तो रास्ते में आप देखेंगे कि किस तरह स्नो के बाद लाइफ जो है वापस अपनी रूटीन में बैक टू नॉर्मल है। सब काम हो रहे हैं, सब बच्चे किस तरह स्कूल में आ रहे हैं। तो चलें फिर देखते हैं, और साथ पहले थोड़ी सी स्नो क्लियर करते हैं और फिर स्कूल चलते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। अब आप सॉल्ट डालेंगे? ये जिस तरह अब ये थोड़ा थोड़ा ये रह गया, तो ये फिर ये देखें इसमें वो देखें, वो उधर ही फ्लैश फ्लैश लगी हुई है। मजे आ रहे हैं इसी को ही तो आ रहे हैं मुझे, बनने दें। वो वहाँ पे मैं ही स्लिप हो रही थी। होना ध्यान से बेटे। अच्छा, ये रोड करके गया है एक दफ़ा क्लीन है। ये जो सारा ये साइड पे ढेर लग गया, ये तो काम खराब है। मज़े आ रहे हैं। नहीं, दोनों गिरेंगे। slowly walk करते हैं, slowly. स्लोली स्लोली वॉक करें। Yes, ओके। this is okay. ये फ्लश बना हुआ है। आए। I'm going to step on everyone's footsteps. तो मैंने हेल्प नहीं करते, रोडी पे वॉक करने के टाइम है। इन्होंने तो बिल्कुल भी नहीं उठाई हुई। यहाँ पे सॉल्ट डला हुआ है। मोमे मोमे स्टॉप। मैंने हेल्प नहीं करते। क्या चले आए, आगे देख के चले, गिरना जाना देख के चलो। इस तरह नहीं करो, सेंटर में। करते फिर
और साथ मैं भी फील करती हूँ। बस बस फास्ट नहीं वॉक करें, गिर जाएंगी। ध्यान से, यहाँ पे बहुत सारा पानी है। हाँ जी, इधर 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 आओ ना, ये देखो, पकड़ो मेरा हाथ। ये बहुत खतरनाक जगह है। हाँ। अगर आज ये मेल्ट हो गई तो ठीक है, अदरवाइज़ ये सारा यहाँ पे, सबसे मुझे यहाँ पे डर लगता है वो यही वाला रास्ता है। You guys that way. Kindergarten. Don't move. I want to know my gun. Line up. तो जी आपने देखा है कि यहाँ पर लाइफ जो सी है वो अपनी रूटीन के मुताबिक ही है, कोई काम भी नहीं रुक रहा, सब पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल ड्रॉप कर रहे हैं। गुड मॉर्निंग। तो आई होप आज आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप देख सकें कि कनाडा में स्नो में भी लाइफ जो सी है वो अपनी रूटीन के मुताबिक ही चल रही है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।